ये चंबा से डलहौजी के मार्ग पर रास्ते में एक जगह रुके हैं हम। ये प्रकृति का नज़ारा है जो एक झरना, बहुत ही बढ़िया झरना। यहाँ से मंदिर है। ये बड़ी ऊंचाई से काफ़ी ऊंचाई से झरना बह रहा है ये। मैं इसके और पास जाता हूँ। वाह, यहाँ भी पानी रिस रहा है इसमें। देखिए पानी जो है साथ साथ रिस रहा है। ये क्या बात है। ये पीछे झरना है जो बहुत ही खूबसूरत झरना है, वाटरफॉल।